जाता है। और मैंने इसका सभी जो इसका ढांचा था निकाल दिया है, जिससे बहुत ज़्यादा हल्का हो गया है। और इसका टेस्टिंग करते हैं। और इसका मैंने रिमोट नहीं लाया क्योंकि रिमोट का कंट्रोल थोड़ा कम है, और ये जब ज़्यादा ऊपर चला जाएगा तो उसका कंट्रोल हो नहीं पाएगा। यहाँ पे देख सकते हैं स्लॉट के नीचे एक बटन है, इसको ऑन करते ही ये चालू हो जाता है और उड़ने लगता है। और ये नीचे तभी आएगा जब इसका बैटरी का चार्ज खत्म हो जाएगा। तो चलिए इसका टेस्टिंग करते हैं। 10.8 GB। चैनल को सब्सक्राइब करो पहले। हाँ जल्दी करो, मुझे पता है कि आप लोग नहीं करते हो, वीडियो देखते हो लेकिन सब्सक्राइब नहीं करते। ये लाल कलर का बटन नहीं से दबाओ, जल्दी दबाओ, जल्दी दबाओ, फिर मैं शुरू करूँ। दबा दो जल्दी, दबा दिया, घंटी भी दबा देना, ठीक है। ये देख सकते हैं दोस्तों, ये स्टार्ट हो गया है। और इसको मैं जैसे ही छोड़ूंगा ऐसे ही ऊपर जाएगा। तो देखो मैं छोड़ देता हूँ उसे, देख सकते हैं कितना ऊपर गया है।